हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे गोंद की राब जो सर्दियों में हमारे लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहती है और इससे हमारी इम्यूनिटी भी स्ट्रॉन्ग होती है। तो चलो इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने कढ़ाई में थोड़ा घी रख दिया है। अब घी गर्म होने पर इसमें हम गोंद डाल देंगे और गोंद को मीडियम फ्लेम पर अच्छे से हम फ्राई होने देंगे। और फिर फ्राई होने पर इसमें हम थोड़ा पानी डाल देंगे और इसे अच्छे से बॉईल करेंगे और इसमें थोड़ा गुड़ डाल देंगे। अब गुड़ की जगह शक्कर भी डाल सकते हैं। और इधर हमारा गोंद भी मेल्ट हो गया है अच्छे से। और इसमें अब थोड़ी बादाम कतरन और इलायची पाउडर डाल देंगे। अब इसमें सोंठ का पाउडर भी डाल सकते हैं और हमारी राब रेडी है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।